लेडीज एंड जेंटलमैन, मैं एक इस्लामिक स्कॉलर नहीं हूं, तो मेरा कोई हक नहीं बनता कि मैं ट्रिपल तलाक या तीन तलाक के इशू पे बात करूं या तीन तलाक को एक्सप्लेन करने की कोशिश करूं। बट मैं इस देश का एक लॉ अबाइडिंग सिटीजन हूं, एक सिटीजन जर्नलिस्ट हूं और एक स्टूडेंट एक्टिविस्ट हूं, तो मेरा हक बनता है कि मैं एक सिविल इशू को एड्रेस करूं और अपनी ओपिनियन मैं आप तक पहुंचाऊं। पिछले कुछ महीनों से मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड सुप्रीम कोर्ट में यह प्रूफ करने की कोशिश कर रहा था कि ट्रिपल तलाक इज नॉट अनकॉन्स्टिट्यूशनल एंड द सुप्रीम कोर्ट हैज पास्ड अ वर्डिक्ट एंड अ जजमेंट सेइंग दैट द ट्रिपल तलाक इज अनकॉन्स्टिट्यूशनल एंड इलीगल। सो एज अ लॉ अबाइडिंग सिटीजन एंड एवरी मुस्लिम ऑफ दिस कंट्री विल हैव टू रिस्पेक्ट दिस वर्डिक्ट ऑफ द सुप्रीम कोर्ट, बिकॉज इवन इस्लाम सेज दैट यू हैव टू फॉलो द लॉ ऑफ द लैंड and the law of the land says that triple talaq is unconstitutional, so you have to follow it, and even the Muslim personal law board will have to accept and respect the verdict and judgment of the supreme court. aap dekhiye jab se ye verdict pass kiya gaya hai, ye judgment pass kiya gaya hai, media houses aapko ye cheez kaise present kar rahe hain, ladies and gentlemen, main thoda mimicry bhi kar sakta hu, main karke dikhata hu aapko, ladies and gentlemen, a historical statement and a historical judgment and a historical verdict has been passed by supreme court of this country, and the verdict says that the triple talaq is unconstitutional and illegal in this country. So ladies and gentlemen, I proudly tell you that the muslim women of this country will no more be subjugated to any kind of discrimination. Muslim women have been freed in this country, Muslim women cannot be discriminated, and Muslim women are rejoicing this victory, ladies and gentlemen. I asked the media houses, are all the Muslim women subjugated to discrimination? Then why are you presenting it like this? Are all the Muslim women in this country subjugated to triple talaq? Have all the Muslim women in this country been given triple talaq? Then why are you presenting the issue as if the whole community, as if every single woman of the Muslim community had been suffering this discrimination? Why are you doing this? Just for little TRP, let us not target communities. Yes, we will happily accept the verdict of the Supreme Court, but for little TRP, let us not do this. Let us not show the world as if every single Muslim woman of the community are being targeted and are being discriminated. Sadly, media houses will not show you facts, will not show you survey, will not show you statistics and data. But as a law-abiding citizen of this country, आज मैं आपको एक सर्वे की दिखाना चाहता हूँ. सर्वे CRDDP ने किया है, सेंट्रल बोर्ड ऑफ डिबेट एंड रिसर्च इन डेवलपमेंट पॉलिसी. ये एक गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन है जिसने एक सर्वे किया है कि 100% में से कितनी महिलाओं को किस तरह तलाक दिया जाता है, कि 100% में से कितनी महिलाओं को किस प्रकार से तलाक दिया जाता है. तो सर्वे मेरे पास है, मैं आपको दिखाता हूं. 100% में से 36% महिलाओं को फैमिली तलाक दिलवाती है, मतलब फैमिली सामने होती है, उनके बड़े सामने होते हैं और कॉन्स्टिट्यूशनली तलाक दिया जाता है. उसके बाद 24% खुला के थ्रू तलाक लेते हैं, मतलब काजी बैठा होता है, इस्लामिक स्कॉलर, और वुमेन खुद अप्रोच करती है तलाक के लिए और उन्हें तलाक दिया जाता है. 21% इंडियन कोर्ट से तलाक ली है, 16% पंचायत से तलाक ली है. अब सवाल ये उठता है, जिसके खिलाफ आज सुप्रीम कोर्ट ने एक वर्डिक्ट दी है, वर्डिक्ट पास की है, जजमेंट पास की है कि ट्रिपल तलाक इज अनकॉन्स्टिट्यूशनल, उस ट्रिपल तलाक इज अनकॉन्स्टिट्यूशनल, उसका परसेंटेज क्या है 100 में से? आप हैरान होंगे सुनकर, उसका परसेंटेज बाई CRDDP आप गूगल कर सकते हैं अगर आपको मेरी बातों पर यकीन नहीं हो रहा है. उसका परसेंटेज सिर्फ 0.3% है. But sadly, media houses have been blowing it out of proportion as if every single woman of the Muslim community was subjugated to this kind of discrimination, was subjugated to triple talaq. But no, the survey says only 0.3%. और सबसे पहले verdict pass होने के बाद हमारे beloved Prime Minister Mr. Narendra Modi credit लेने आ जाते हैं कि भैया आ जाओ, 2019 का election pass है, credit दे दो मुझे, और 2019 के election में vote bank भी बढ़ जाएगा मेरा. तो उन्होंने तुरंत ट्वीट किया और सुप्रीम कोर्ट के वर्डिक्ट को अपहोल्ड किया और उसकी उन्होंने तारीफ की. तो मिस्टर मोदी से मैं यह पूछना चाहूंगा कि CRDDP ने एक और सर्वे जारी किया है जिसमें उन्होंने यह बताया है कि हर साल 19 लाख हिंदू औरतों को अबैंडन कर दिया जाता है, 19 लाख हिंदू औरतों को छोड़ दिया जाता है
उन्हें तलाक नहीं, उन्हें डिवोर्स नहीं दिया जाता, उन्हें सिर्फ छोड़ दिया जाता है। मैं और उस 19 लाख औरतों में से एक औरत गुजरात की यशोदा बेन भी है। मुझे मालूम नहीं यशोदा बेन के हस्बैंड का नाम क्या है, पर शायद मिस्टर मोदी उसके खिलाफ भी एक्शन ले, उसके खिलाफ भी ट्वीट करे। और 19 लाख औरतों, हिंदू औरतें जिन्हें अबैंडन कर दिया जाता है, वो ये 0.3% से कहीं ज्यादा है। सिर्फ इतना ही नहीं, ऐसे बहुत से सर्वे मेरे पास हैं जो आज मैं आपको बताऊंगा, जो मीडिया कभी नहीं बताएगी आपको। खप पंचायत ऐसे ऐसे वर्डिक्ट पास करता है जिसे सुनकर आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। खप पंचायत ने एक बार एक ऐसा वर्डिक्ट पास किया था कि अगर एक मर्द दूसरी औरत को रेप करे, इफ अ मैन रेप्स अनदर वुमन, तो जो मर्द रेप किया है उसकी बहन को बाकी लोग रेप करेंगे 30 दिनों तक, एक महीने तक। ये सिर्फ एक इंसिडेंट नहीं, खप पंचायत ने ऐसे हजारों वर्डिक्ट पास किए हैं और सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया है कि द खप पंचायत इज अनकॉन्स्टिट्यूशनल। पर मिस्टर अमित शाह खप पंचायत को अनकॉन्स्टिट्यूशनल नहीं मानते हैं। और भी डेटा है मेरे पास, मैं बताता हूं आपको। सुप्रीम कोर्ट यह कहता है कि ट्रिपल तलाक जो 0.3% है, मैं स्ट्रेस डाल रहा हूं बार बार 0.3%, ताकि आप बाकी इश्यूज के परसेंटेज से 0.3 को आप कंपेयर कर सके और उनकी तुलना कर सके आप। सुप्रीम कोर्ट ये कहता है कि मैरिटल रेप इन दिस कंट्री इज नॉट अ रेप, देयर इज नो सच थिंग एज मैरिटल रेप। यानी कि ये कि अगर एक औरत, इफ अ वुमन डज नॉट वॉन्ट टू हैव इंटरकोर्स, डज नॉट वॉन्ट टू हैव सेक्स एंड इज इल, बट हर हस्बैंड रेप्स हर, इट इज नॉट कंसिडर्ड एज रेप इन इंडिया। द सुप्रीम कोर्ट does not consider marital rape as a heinous crime. I ask Mr. Modi that when will you tweet against marital rape? और marital rape का percentage 0.3 से बहुत ज्यादा है। Marital rape को एक वक्त के लिए हम साइड में रखते हैं। इस देश में हर 30 मिनट पे एक रेप रिपोर्ट किया जाता है, हर 30 मिनट पे एक रेप रिपोर्ट किया जाता है। आप ये अंदाजा लगाएं कि हर 30 मिनट में कितने रेप होते होंगे जो रिपोर्ट नहीं किए जाते होंगे। हमारी मीडिया हाउसेस इस रेप के ऊपर डिस्कशन क्यों नहीं करती? इस रेप का परसेंट 0.3 से बहुत ज्यादा है, पर रेप पे डिस्कशन करने से इन्हें टीआरपी नहीं मिलेगी। मोदी जी, रेप का परसेंटेज 0.3 ट्रिपल तलाक से बहुत ज्यादा है, आप इसके खिलाफ ट्वीट कब करेंगे और आप इसके खिलाफ अभियान कब शुरू करेंगे? आगे बढ़ते हैं, डाउरी, दहेज। टाइम्स ऑफ इंडिया की एक रिपोर्ट में यह बताया गया कि हर 90 सेकंड एक औरत को टॉर्चर किया जाता है डाउरी के लिए, और डाउरी की परसेंटेज 0.3 से बहुत ज्यादा है। मिस्टर मोदी, अब ये डाउरी के खिलाफ अभियान कब शुरू करेंगे? द परसेंटेज ऑफ द अबैंडन्ड वुमेन आर मच मोर देन ट्रिपल तलाक, द परसेंटेज ऑफ रेप इज मच मोर देन ट्रिपल तलाक, द परसेंटेज ऑफ डाउरी केसेस आर मच मोर देन ट्रिपल तलाक, द परसेंटेज ऑफ मैरिटल रेप इज मच मोर देन ट्रिपल तलाक। बट व्हेन विल आवर बिलव्ड प्राइम मिनिस्टर ट्वीट अगेंस्ट दैट? व्हाई आर वी स्टक विद दैट 0.3%? देश की जनता को कहीं ऐसा ना लगे मोदी जी कि आप एक पर्टिकुलर कम्युनिटी को टारगेट कर रहे हैं। जी हाँ, लोग ये कह रहे हैं दैट दिस इज जस्ट अ स्टार्ट। आई होप दैट दिस इज अ स्टार्ट एंड इट एंड्स बाय सॉल्विंग ऑल दिस इश्यूज दैट आई हैव लिस्टेड आउट राइट नाउ एंड डज नॉट एंड विद ओनली ट्रिपल तलाक। आई होप इट डज नॉट स्टार्ट एंड एंड विद ट्रिपल तलाक। आई होप इट स्टार्ट्स विद ट्रिपल तलाक एंड एंड्स बाय सॉल्विंग द अबैंडन्ड वुमेन्स केसेस, बाय सॉल्विंग मैरिटल रेप, बाय सॉल्विंग रेप, बाय सॉल्विंग डाउरी एंड ऑल द अदर इश्यूज रिलेटेड टू वुमेन। आई होप इट एंड्स। और हाँ मिस्टर मोदी, जिस दिन 2019 से पहले आपने इन सारों के खिलाफ ट्वीट कर दिया, इन सारों को सॉल्व कर दिया आपने, उस दिन मैं भी क्रेडिट दूंगा आपको और 2019 के इलेक्शन में मैं भी वोट दूंगा आपको। पर उससे पहले आप क्रेडिट लेना बंद कर दें, और तब जाके लोगों को यह भी लगेगा कि मिस्टर मोदी एक पर्टिकुलर कम्युनिटी को टारगेट नहीं कर रहे हैं, वो सच में इस देश का भला चाहते हैं। पर आप एक 0.3% को ऐसे, यू ब्लोइंग इट आउट ऑफ प्रोपोर्शन मीडिया हाउसेस, शेम ऑन यू। दिस इशू हैज कम टू एन एंड, सो लेट अस स्टॉप डिस्कशन दिस इशू नाउ। सुप्रीम कोर्ट हैज पास्ड अ वर्डिक्ट, इट कम्स टू एन एंड, एंड देयर आर मच मोर इंपॉर्टेंट इश्यूज टू बी डिस्कस्ड, लाइक डाउरी ऑफ वुमेन, रेप्स ऑफ वुमेन, मैरिटल रेप एंड अबैंडन्ड वुमेन, विच आर 19 लाख वुमेन पर ईयर एंड दे आर हिंदू वुमेन एंड वन ऑफ देम इज इन गुजरात। सो लेट अस सॉल्व दैट फर्स्ट।
Thank you so much.